अरे मम्मा मम्मा देखो ये कौन आया है। अरे हाँ रुको बेटा, मैं अभी आता हूँ। माँ ये देखो, ये है आपका होने वाला बहू। हेलो मम्मी जी। हाँ अरे बेटा, ये लड़की तो लंगड़ी है, ये तो लकड़ी के सहारे खड़े हो रही है। अरे नहीं बेटा नहीं। अरे माँ नहीं, रुको। अरे रुको जी, मैंने आपको बोली थी हमारी शादी नहीं हो सकती क्योंकि मुझे इस पैर के वजह से कोई अपनाएगा नहीं। अरे बेबी तुम गलत सोच रहे हो, मेरी माँ ऐसी नहीं है। अरे बेटा तुमने बहुत अच्छा बहू लाया है। अरे बेटी ये लो 10 लाख रुपया, तुम जल्दी से अपना इलाज करवा लो। अरे मम्मी जी इन पैसों की कोई जरूरत नहीं है, आप लोग इस गरीब को प्यार करो, वही मेरे लिए काफी है। अरे नहीं बेटी, इसे तुम रख लो, अगर तुम अपना इलाज करवा लोगे तभी तो तुम मेरे बेटे से अच्छे से रह पाओगे और मैं तुम्हारा शादी धूमधाम से करवा दूंगा। अरे हाँ मम्मी सही बोल रही है, तुम इसे रख लो तभी तो हम तीनों अच्छे से रह पाएंगे। अरे मम्मी सच में आप